सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं ये चल रहा है पंखा। ये है हवा का पंखा देखो बाहर निकले हुए हैं दोनों चीज़ है, कहीं से भी किसी चीज़ से जोड़ नहीं रहा। ये वाला असल में बाथरूम के पास है और ये जनरेटर से कनेक्ट है और ये अब बंद हो गया। और ये इसलिए चल रहा था क्योंकि यहाँ पे इतनी अच्छी खासी हवा चल रही है और देख सकते हो आप कितना मस्त मस्त फूल है। और देखो है ना मस्त।